हक करने का मन कर रहा है, कर लूं? हाँ मत बोलना, हाँ मत बोलना। कर लो। गलती कर दी हाँ बोल के। अरे प्रेम में पगला गई है ये बालिका। इतना तो समझना चाहिए कि तुम ठहरी रेंजर साइकिल और सामने बुलडोजर खड़ा है, और बुलडोजर जब चढ़ाई करता है तो बड़ी बड़ी इमारतें ध्वस्त हो जाती हैं, तुम तो फिर भी साइकिल हो। इसलिए मना करो बुलडोजर को, समय अभी भी बाकी है, वरना होने लगेगी चढ़ाई तो चीख पुकार के साथ बोलोगी बस इतना काफी है।